इसको हम चला कर दिखा रहे हैं आपको। देखिए एकदम ठंडा है, ये भी हवा दोनों का सेम ही है। थोड़ा सा तो अंतर है, क्या कि उसमें तो डबल मोटर है, इसमें सिंगल मोटर है। और ये हवा मूविंग, जो अंदर का ब्लेड का मूविंग करता है। और ये देखिए, ये हम सीधा कर दिए और इसका हवा जब सीधा जा रहा है। ये है, आप अगर ये नीचे लेना है तो नीचे लीजिए, इसका ऊपर लेना तो ऊपर, या नीचे दोनों नीचे रखना है तो दोनों नीचे रखिए। ये सबसे क्वालिटी हम समझते हैं इसको एशियन प्राइमा को, इससे ज़्यादा हवा निकलेगी। ये सिंगल मोटर में है और ये डबल मोटर में है। आज के लिए बस इतना ही। बस आप लोग को जो पसंद हो दीजिए।